हेलो दोस्त। रेलवे आरपीएफ कांस्टेबल एक्जिलरी जिसमें सहायक की बात है, जिसका ऑनलाइन लिंक रिक्रूटमेंट के लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए ओपन हो चुका है। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्टों की संख्या आपको पहले ही बता दिया गया है, 798 था। और यहाँ एक चीज़ और नई न्यू अपडेट है कि 10% सीट रिजर्व है फीमेल कैंडिडेट को। केवल ग्रुप एफ छोड़कर, एफ आरपीएसएफ के लिए है। इस ग्रुप को छोड़कर बाकी में 10% सीट केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए होगा। तो अच्छी खबर है। और इसमें कहेंगे तो अप्लाई करने का डेट 1 से 30 जनवरी 2019 तक अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए डायरेक्ट लिंक पे चलते हैं। अगर हम आरपीएफ के वेबसाइट पे चलेंगे तो ये आरपीएफ का रेलवे का वेबसाइट है। तो देख सकते हैं यहाँ पे है इंडियन रेलवे gov.in और यहाँ पे एक लिंक आपको दिख रहा है, लिंक फॉर कांस्टेबल एक्जिलरी रिक्रूटमेंट 2018। तो चलिए डायरेक्ट लिंक पे चलते हैं। लिंक अगर आप ओपन करेंगे तो ये आरपीएफ का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो खुल जाएगा, रेलवे स्पेशल फोर्स और रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। लेकिन इसमें हमें देखना है कि कहाँ से हमें अप्लाई करना है। तो नीचे की तरफ आएंगे तो देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन है, यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, न्यू रजिस्ट्रेशन। उसके बाद अगर आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर लिया तो यहाँ लॉगिन करना है, ओटीपी वेरिफिकेशन है, प्रिंट एप्लीकेशन है और मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन है। तो ये सारे ऑप्शन एक एक है, लेकिन हम पहले बात करेंगे एलिजिबिलिटी का। तो क्योंकि सबसे पहले आप उस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल है कि नहीं वो देखना चाहेंगे। तो एलिजिबिलिटी में आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ सारा क्वालिफ़िकेशन लिखा हुआ है। क्या क्वालिफ़िकेशन चाहिए? मैट्रिक एसएलसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से चाहिए। और इसमें आप बाकी डिटेल देख सकते हैं। एज के बारे में है, 18 से 25 ईयर एज चाहिए। उसके बाद आप और डिटेल में देखना चाहेंगे तो फिजिकल मेजरमेंट जो पीएमटी होता है उसके लिए भी स्टैंडर्ड फोर्स का बहुत ज़रूरी है। तो इसमें हाइट है, यूआर ओबीसी के लिए 165, मेल के लिए 157, फीमेल के लिए, और ये हाइट सेंटीमीटर में है। बाकी चेस्ट बिना फुलाए हुए दोनों अलग अलग है, और लेडीज़ के लिए नहीं, केवल ये मेल्स के लिए है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, एससी एसटी के लिए 160, 152, गोरखालैंड गढ़वाल और बाकी लोगों के लिए 163 और 155, यानी फले कंडीशन में मेल फीमेल। तो ये एलिजिबिलिटी है। लेकिन यहाँ एक चीज़ जो हमने बोला कि 10% सीट रिजर्व है फीमेल कैंडिडेट के लिए, तो वो आपको दिखेगा यहाँ पे। इसी नोटिफिकेशन के पार्ट में हम एक एक करके देखते चलेंगे तो सारी दिख जाएगी, एक एक करके है पॉइंट यहाँ पे। तो 10% सीट के लिए देखना चाहेंगे तो वैकेंसी में हमें जाना पड़ेगा। तो वैकेंसी में देखेंगे तो यहाँ पे नीचे की तरफ सारी ट्रेडें आ जाएगी, टोटल कौन कौन से पोस्ट है। और यहाँ देख सकते हैं नोट 2 जिसमें क्लियर लिखा हुआ है 10%, दिखा दें एक बार होगा, 10% वैकेंसी शैल बी फिलेड बाय फीमेल कैंडिडेट ऑफ ऑल ग्रुप एक्सेप्ट एफ। तो एफ ग्रुप क्या है उसको भी देख लेते हैं। तो ये फिर जो आपका यहाँ पे ग्रुप है वो है आपका आरपीएसएफ, केवल मेल के लिए है। ए बी सी डी ई में 10% रिजर्वेशन फीमेल कैंडिडेट के लिए है। और ये साउथ रेलवे से रिलेटेड है, सेंट्रल और उससे संबंधित है, ये ईस्ट संबंधित है, ये नॉर्थ है, और ये पूर्वोत्तर एनएफआर के तरह है। तो ये पांचों में अलग अलग जोन है, उसके साथ साथ और उस एरिया के जोन इंक्लूड किया गया है। तो चलिए अप्लाई करने के लिए हम करना चाहेंगे। अगर इसके फ़ीस के बारे में अगर बात करेंगे तो फीस आपका दिख जाएगा यहाँ पे, क्लियर लिखेगा आपको 500 रुपया। लेकिन ये रिफ़ंड हो जाएगा जब आप सीबीटी एग्ज़ाम दे देंगे तब। कितने? 400 रुपये। और उसके बाद नीचे की तरफ देखें तो 250 रुपये, इसमें से भी कुछ रिफंड। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट की बात करेंगे तो 1 जनवरी 19 यानी आज 10 बजे से सुबह से हो रहा है। और ये लास्ट डेट ही आपको 30 जनवरी तक है। 30 जनवरी तक आप ऑफिस को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी फ़ी के लिए आपको 2 जनवरी का टाइम दिया जाएगा। लेकिन यहाँ रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ देखिए, देख सकते हैं यहाँ पे है न्यू रजिस्ट्रेशन। तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे आप यहाँ क्लिक करेंगे तो एक पेज खुल जाएगा जिसमें आप कहाँ अप्लाई करना चाहते हैं वो सारा एक एक डिटेल है। तो ग्रुप ए में अप्लाई करना चाहते हैं, ग्रुप बी में करना चाहते हैं, ग्रुप सी में करना चाहते हैं, उसी तरह जिस सारे का है आपको सारे ग्रुप खुल जाएगा। लेकिन यहाँ पे केवल मेल कैंडिडेट एफ में अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक आपको दिखा दूँ थोड़ा सा, ग्रुप ए में एक बार ओपन कर देता हूँ। तो इसमें सारी चीज़ें आ गई, डिटेल आप पढ़ लीजिएगा, एक स्टेप बाय स्टेप है।
और अपना बिल्कुल आप देख लीजिएगा कि सारा चीज़ मैं एग्री हूँ और एलिजिबल हूँ। तो करके आप करेंगे इसको सबमिट। तो आप अगले पेज पे चले जाएंगे और अगले पेज पे आपको बाकी डिटेल भरना है। यहाँ भी डिटेल, मोबाइल नंबर वगैरह सारा चीज़ सही भरिएगा, बिल्कुल गलत ना हो। उसके बाद यहाँ क्लिक करके आप सबमिट कर देंगे। तो मैं सबमिट करता हूँ, कोई डिटेल नहीं है तो सारा रेड आ जाएगा। सारा रिक्वायर आपको भरना है। बहुत आसान सा प्रोसेस है और वेबसाइट भी अच्छा काम कर रहा है। तो आप अप्लाई करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।